ये देख रहे हैं आप। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। इस वक्त टोरंटो कनाडा में बड़ा ज़बरदस्त स्टॉर्म आया हुआ है, देख रहे होंगे आप मेरे बैकग्राउंड में। तो और मैं आपको दिखाता हूँ अपनी गाड़ी का एक खूबसूरत मंजर। ये देखें जनाब, ये देख रहे हैं आप, ये मेरी गाड़ी है और ये छत है गाड़ी की। देखें आ रहा है, ये छत है और इसके ऊपर इतना बर्फ़ पड़ा हुआ है। माय गॉड। तूफानों में घूमना मेरा शौक़ है। होप आपने मज़ा किया होगा मेरे साथ। हाँ, थैंक्स फॉर वॉचिंग।